न्यू ब्लॉग। तो कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया हूँ। और सबसे पहले तो मेरी तरफ से मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली को हैप्पी दिवाली और दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं मेरी तरफ से सभी को। और आज का जो व्लॉग है वो दिवाली स्पेशल होने वाला है, क्योंकि पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि जो व्लॉग है ना मैं शूट करने ही नहीं वाला था, क्योंकि थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी मेरी। आज रात का कोल्ड था, फीवर भी था और कुछ मन नहीं कर रहा था मेरा आज व्लॉग शूट करने का। पर फिर भी मैंने सोचा चलो आज व्लॉग शूट कर लेते, लेट ही सही। और अभी मैं आपको पता है लगभग 3 बजे व्लॉग शूट कर रहा हूँ। अभी मैंने जस्ट आधा घंटा पहले लंच किया है, तो फिर मैंने सोचा चलो व्लॉग आज शूट कर लेते हैं दिवाली का, और आपको भी बताएंगे कि हम दिवाली रजौरी में कैसे मनाते हैं, किस तरह से। और एक दिवाली तो पहले भी आपने देखा कल जो बनाई है हमने, छोटी दिवाली जिसको बोलते हैं। और छोटी दिवाली का दिमाग का तो आपने कल देख ही लिया ना, और आज बड़ी दिवाली भी आपको बनाएंगे और दिखाएंगे हम। और सबसे पहले फिर मैं आपको बताऊंगा कि जो डेकोरेशन वगैरह होती है दिवाली में, आपको पता होगा घर को हम फूलों से सजाते हैं, लाइट्स वगैरह लगाते हैं। और मैंने भी थोड़ा सा सजाया हुआ है, आपको दिखा देता हूँ। अभी लाइट्स वगैरह लगाई गई हैं। अभी दिन में तो लाइट्स जलेंगी नहीं, आपको इतनी ज़्यादा नहीं दिख पाएंगी। तो फिलहाल अभी मैं थोड़ा सा दिखा लेता हूँ, फिर रात के टाइम जो व्यू होगा ना लाइट्स का तो फिर आपको दिखाऊंगा। तो चलो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, बाहर ले चलता हूँ, दिखाता हूँ लाइट्स वगैरह। सो गाइज, पहले हमारा जो प्लान था ना कि मतलब हम कहीं जाएंगे घूमने या नहीं जाएंगे, पहले थोड़ा सा अपडेट नहीं हुआ था। पर अभी हमने अपडेट कर लिया, तो अचानक ही हमारा जो प्रोग्राम बन गया। और अभी हम जा रहे हैं कहीं घूमने के लिए, हाईवे वाली तरफ जा रहे हैं, क्योंकि मार्केट जो रजौरी के आसपास की वो हमने ज़्यादातर घूम ली है। और मेरे साथ अभी अमित है और रेवत और राहिल गए हैं कुछ खाने पीने के लिए लेने के लिए, देखते हैं क्या लाते हैं। और अमित और बता। हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? लास्ट व्लॉग हमारा आया था मुन्नी का बर्थडे, उसके बाद आया था उस व्लॉग में था। उसके बाद आया था ना नहीं, साल की शादी में था साल की शादी में था, हाँ थोड़ा सा था था। उसमें साल की शादी में। तो अभी देखते हैं कहाँ जाते हैं ये। और इनको आज बोले दिवाली में चलते हैं घूमने फिरने के लिए। काम शाम हमने सारे खत्म कर लिए थे, पहले चांस नहीं था घूमने का, पर चलो देखते हैं अब आगे क्या होता है, कहाँ तक जाते हैं। जहाँ तक अंधेरा पड़ गया वापिस आ जाएंगे। चलो ठीक है, मिलते हैं आपको हम अपनी लोकेशन पर। बस
सो गाइस फाइनली अभी हम घूमने के बाद सीधा मैं पहुंचा वापस घर, क्योंकि घर में अभी कैंडल्स वगैरह चाहिए थी, तो कैंडल लेके आया हूँ अभी घर में। तो अभी फिर मैं जाऊँगा अभी 7:30 बजे नीचे मार्केट में पटाखे वगैरह लेने के लिए। तो फिर मैं आपको ना मार्केट का व्यू दिखाऊँगा रात के टाइम का, क्योंकि दिन के टाइम में आपको वो व्यू नहीं दिखेगा। तो रात के टाइम में मार्केट का व्यू दिखाऊँगा आपको कैसी दिखती है, लाइट्स वगैरह अच्छी लग रही है वहाँ पर। और अभी मैं दिए वगैरह जला रहा हूँ, जला दिए दिए वगैरह, ये नीचे देखो अब दिए जल रहे हैं। और मैं भी ना आपको नाइट का जो घर का व्यू है ना वो दिखाता हूँ। अभी दिन का जो व्यू था वो आपने देख लिया पहले, और अब मैं आपको नाइट का व्यू दिखाता हूँ कि नाइट का व्यू कैसा दिखता है। और पीछे मेरे अभी मैं थोड़ा सा दिखाता हूँ, ये देखो लाइट्स वगैरह लग रही है। और मैं आपको पूरा का पूरा जो लाइट्स का व्यू है वो दिखाता हूँ। उसके बाद फिर मार्केट चलेंगे, फिर मार्केट का व्यू आपको दिखा दूँगा। अभी हम दिखाते हैं आपको यहाँ का नाइट का व्यू दिवाली के दिन का। और देखो कितनी अच्छी लाइट्स लगी हुई है यहाँ पर। काज
सो गाइज अभी टाइम हुआ 11, ठीक है। और अब पटाखे वगैरह हमने लाए थे ना, सारे फोड़ दिए क्योंकि लगभग 11 बज गए। अब लगी है भूख। और वैसे बहुत मज़ा आया पटाखे फोड़ने का, क्योंकि हम ज़्यादा इतने लाते नहीं हैं। पिछली बार हमने थोड़े से मतलब ज़्यादा ले आए थे, तो मतलब फोड़ने के बाद में कुछ ज़्यादातर बच गए थे, और वो भी इस साल अभी फोड़े, वो भी बचे हुए थे। और आज भी नए लाए हैं कुछ, और बहुत मज़ा आया फोड़ने का। आज आपने देखा होगा पीछे वीडियो में, काफ़ी ज़्यादा एंजॉय किया आज मैंने दिवाली को पहली बार। तो फिर मज़ा आया ज़्यादा। बाहर जब देखो मतलब एकदम रोशनी रोशनी आसमान में, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है एंजॉय करने का दिवाली। और दिवाली तो अपना फेवरेट त्यौहार है। चलो अब वैसे भी भूख लगी, 11 बज गए, और 1 बजे खाना खाया था, और शाम को थोड़े से 2-3 मोमोज खा लिए थे। और अभी टाइम हो गया, वैसे 1 बजे लेट हो गया, तो चलो थोड़ा सा खाएंगे, उसके बाद रेस्ट करते हैं। और वैसे भी कोल्ड और फीवर है, फिर भी मतलब दिवाली को एंजॉय किया, और आपके लिए व्लॉग बनाया मैंने स्पेशल। और आई होप जो मेरा व्लॉग आपको आज पसंद आएगा, और प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर देना, और कमेंट में बता देना वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आप बता दोगे ना वीडियो आपको अच्छी लगी कमेंट में, तो फिर हमें थोड़ा सा आगे के लिए भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि हम नई वीडियो जल्दी लाएंगे। तो जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, नोटिफिकेशन को ऑल पर रखना, ताकि मेरी कोई भी नई जो ब्लॉग अपलोड होगा उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले। तो चलो मिलते हैं आपको ऐसे ही एक नए ब्लॉग में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।